हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक रिचार्जेबल इमरजेंसी लाइट और टेबल फ़ैन। इसे कैसे बनाया जाता है इसकी पूरी डिटेल हमने इस वीडियो में दिखाई है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना